إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين وهو خير ناصر ومعين، وصلى الله على رسوله الكريم حبيب الله العالمين سيدنا ونبينا وشفيع ذنوبنا وطبيب نفوسنا ومولانا بالقاسم محمد. اللهم صل على محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين، سيما بقية الله في الأرضين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. رحمة الله على محبيهم واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين. آج شب 23 رمضان المبارک کے اعمال میں سے ہے، روایت میں ہے کہ ہر حالت میں، اور پھر امام نے فرمایا کہ ساجدن او قائدن او راکعن، کہ سجدے میں ہو یا بیٹھے ہوئے ہو یا کھڑے ہو، کسی بھی حالت میں ہو، حمد اور صلات کے بعد، یعنی اللہ تعالیٰ کی حمد اور حضور مکرم اور کے آل پر درود و سلام کے بعد دعائے حجت پڑھو بار بار. آج شب 23 کے اعمال میں کثرت کے ساتھ فرمایا کئی ہم کنک، جہاں جہاں جیسے جیسے ممکن ہو بس دعائے حجت پڑھتے جاؤ. تبھی ہم نے خطبہ پڑھا، اس میں حمد پروردگار پھر محمد آل محمد علیہ السلام پر درود ہے، اور اب ہم امام ہی کے حکم پر شب 23 رمضان دعائے حجت امام زمانہ عجل اللہ تعالیٰ فرجہ شریف کو پڑھ رہے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم کل ولیک حجت ابن الحسن صلواتک علیہ اللہ تعالیٰ کا شکر ہے اس کی اس نعمت پر کہ اس نے شب قدر درک کرنے کی توفیق عطا فرمائی. اگرچہ کہ شب 23 رمضان میں احتمال سب سے زیادہ ہے کہ شب قدر ہے، لیکن آئمہ علیہ السلام نے اسے متعین نہیں فرمایا، اور بلکہ جب بار بار امام سے سوال کیا گیا تو امام نے اشارہ کیا شب 23 کی طرف، زیادہ احتمال دیا لیکن پھر بھی فکس نہیں کیا. لیکن تمام شبوں میں سب سے زیادہ شب 23 آج کی شب کے لیے احتمال ہے کہ شاید شب قدر ہو، اس لیے کہ امام جعفر صادق علیہ السلام مثلا مریض تھے. اللہم صل علی محمد وعلی محمد. حتی جب امام مریض بھی تھے تو شب 19 گزر گئی، شب 21 گزر گئی، لیکن جب شب 23 آئی تو امام نے اپنے غلام سے کہا کہ میرا بستر اٹھا اور مجھے مسجد لے چلو، اور میں شب 23 کو مسجد میں گزارنا چاہتا ہوں. یہ اس بات کا اور اشارہ دیتا ہے کہ شاید شب 23 شب قدر ہو. لیکن اللہ تعالیٰ نے کیوں مخفی رکھا؟ کیا آئمہ علیہ السلام نہیں جانتے تھے؟ یقیناً وہ جانتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے کیوں مخفی رکھا ہے؟ دیکھیں، کسی بھی چیز کو چھپا کر رکھنے میں بھی کچھ مصلحتیں ہیں. مثال کے طور پر جب ایگزامینیشن میں سوالات چھپا کے رکھے جاتے ہیں کہ کون سے سوال آئیں گے ایگزامس میں، اگر وہ سوال پہلے سے ڈسکلوز کر دیے جائیں
तो फिर एक तालिबे इल्म शायद पूरा कोर्स ना पढ़े, फ़कत वो सवाल पढ़ लें। तो सवाल का मफ़ी होना इस बात का सबब बनता है कि वो पूरा कोर्स पढ़ेगा। अल्लाह ताला ने हमारी मौत को मफ़ी रखा हुआ है। अगर सबको पता हो कि उसकी मौत कब आने वाली है, तो बहुत मुमकिन है कि फर्सी अगर हम 55 साल में, हमें यकीन है कि मैं 55 से पहले मुझे मौत नहीं आने वाली, तो मैं ज़िंदगी के 50 साल 51 साल 52 साल 53 साल बेपरवाही में गुजार दूँ, सोचूंगा कि जो आखिरी 6 महीने बचेंगे उसमें अपना ठीक कर लूँगा। तो अल्लाह ताला ने मौत को छुपा कर रखा हुआ है कि नहीं मालूम कि किसी वक्त किसी लम्हे किसी मकाम पर आ सकती है, लिहाजा हर वक्त आमादा रहो। तो और अगर फ़र्ज़ कीजिए अल्लाह ताला मौत को मफ़ी ना रखे ना, तो निज़ाम ज़िंदगी दरहम बरहम हो जाए। यानी फ़र्ज़ कीजिए अगर किसी को पता है कि उसकी मौत 1 साल बाद आ जाने वाली है, तो वो क्यों कोई नई जॉब करेगा, नया बिज़नेस इस्टेब्लिश करेगा, क्यों अपनी ज़िंदगी में उसकी जो ज़िंदगी की जो रमक है ख़त्म हो जाएगी, अब 1 साल बाद तो मुझे मर जाना है, 6 महीने बाद तो मुझे मर जाना है। तो अल्लाह ताला ने नहीं रखा, नहीं, वो निज़ाम ज़िंदगी चलता रहे उसका। और इस तरीके से इज़्दिवाज का मामला होता है, इसी तरीके से आगे बच्चों का मामला होता है। फ़र्ज़ कीजिए अगर किसी को बताया कि उसकी मौत 2 साल बाद आ जाने वाली है, तो साहिब औलाद ना होना चाहे शायद कि मेरे बाद मेरे बच्चों का क्या होगा। लेकिन अल्लाह ताला ने इसे नॉर्मल रूटीन में रखा है, मौत को मफ़ी रखा है ताकि निज़ाम ज़िंदगी चलता रहे। इस तरीके से अल्लाह सुबहान व तआला ने, इमाम ने फरमाया कि इन अल्लाह अख़फ़ा सलासतन फ़ी सलासतन, अल्लाह ताला ने 3 चीज़ों को 3 चीज़ों में छुपा के रखा हुआ है। और कीजिएगा इसमें शब कदर का भी जिक्र है, इसलिए मैंने इस हदीस को आपके सामने सुनाया। यहाँ से वहाँ तक एक और मिल के सलावात भेजे मोहम्मद वाले, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद वाले मोहम्मद। इमाम ने फरमाया सादिक आले मोहम्मद ने कि अल्लाह ताला ने 3 चीज़ों को 3 चीज़ों में छुपा के रखा है। पहला फरमाया कि उसने अपने बंदों को, अपने औलिया को अपने बंदों में छुपा के रखा है। यानी आप में से माशाल्लाह इतने मोमिन तशरीफ़ फरमाए, अब उसमें से कौन वलीउल्लाह है हम नहीं जानते। अल्लाह ताला ने बंदों के दरमियान अपने ख़ास औलिया को छुपा के रखा है। किसकी आज़ादारी सबसे ज़्यादा कबूल हुई हम नहीं जानते, किसका इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम से कितना गहरा ताल्लुक़ है हम नहीं जानते, ये क्यों अल्लाह ताला ने छुपा के रखा है। इमाम ने फरमाया अल्लाह ताला ने अपने खास बंदों को, अपने औलिया को अपने दूसरे बंदों में छुपा के इसलिए रखा हुआ है ताकि तुम हर बंदे का एहतराम करो, कहीं यही वलीउल्लाह ना हो। ये छुपाने का एक फ़ायदा है, उसका एक असर है। फिर इमाम ने फरमाया कि अल्लाह ताला ने शबे कदर को मुख्तलिफ रातों में छुपा के रखा हुआ है। और शबे कदर, इमाम से जब बार बार इसरार किया गया कि मौला आप बता दीजिए कि बिलाखिर शबे कदर क्या है, तो इमाम ने कहा कि क्या तुम नहीं चाहते कि अल्लाह की ज़्यादा इबादत करो, तो क्यों चाहते हो कि अल्लाह ताला की इबादत खाली एक शब में करो। अगर हमें पता हो कि फ़कत शब 23 ही है, तो फिर शब 19 के अमाल में कौन आएगा और शब 21 कौन अमाल करेगा। तो अल्लाह ताला ने, इमाम ने फरमाया कि शब कदर को मुख्तलिफ रातों में छुपा के रखा कि नहीं मालूम कौन सी रात शब कदर है। और फिर इमाम ने फरमाया कि अल्लाह ताला ने अपनी रज़ा को ख़ास एक नेकी में छुपा के रखा हुआ है कि हर नेकी को ये समझते हुए अंजाम दो कि शायद यही नेकी वो है जिससे अल्लाह ताला की रज़ा हासिल हो जाए, तो किसी नेकी को छोटा ना समझो। बल्कि इमाम ने फिर ये भी फरमाया कि कैफ यकिल्लु मा युतकब्बल, वो कलील कैसे है कि जो कबूल हो जाए अल्लाह की बारगाह में। छोटा ना समझो, शायद यही नेकी है जो कबूल हो गई और इसी नेकी में अल्लाह ताला ने तुम्हारे लिए वो खैर रखा था जिससे उसकी रजा तक पहुँच चुके। आज की रात के लिए सबसे ज़्यादा लेकिन एहतमाल दिया गया, और कुछ रिवायतें तो ऐसी आई हैं कि जिसमें शब कदर का जिक्र नहीं है, उनके आमाल में बाकायदा मुतय्यन कर दिया इमाम ने कि शब 23 रमज़ान में ये काम करो। एक मरतबा होता है कि शब कदर की ये दुआ पढ़ो, एक मरतबा है कि शब 23 रमज़ान फिक्स किया हमने कि नहीं शब 23 रमज़ान ही ये काम करो। मिसाल के तौर पर शब 23 रमज़ान अबा अब्दुल्लाह हुसैन अलैहिस्सलाम की ज़ियारत करो। और फरमाया कि हज़रत इब्राहिम और हज़रत मूसा और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम जैसे अम्बिया से जो हाथ मिलाना चाहता है उसे चाहिए शब 15 शाबान इमाम हुसैन की ज़ियारत करें। एक आगे अली काजरूनी गुजरे हैं जिनका जिक्र शहीद दस्तगैब शिराजी ने, मारूफ जो उस्ताद अखलाक, उन्होंने अपनी किताब में किया है। वो कहते हैं कि शब 23 रमज़ान थी कि मैं अपनी छत पर, घर की छत पर बैठकर आमाल शब कदर अंजाम दे रहा था कि मेरे जो दिल की चश्म है यानी गैबी आँख वो खुल गई। होता है कभी ऐसा इंसान अल्लाह ताला कुछ इंसान को कुछ अता करना चाहता है, दिखलाना चाहता है, तो मैंने देखा कि आसमान से जौक दर जौक मलाइका नाजिल हो रहे हैं। और जो मलाइका नाजिल हो रहे हैं, जानते हैं कि तनज़्ज़ुलुल मलाइका, मैं सूरह कदर भी आपकी खिदमत में थोड़ा सा पढ़ने की कोशिश करूंगा कि उसके बारे में अस्मा अल्लाह सुभान व तआला क्या कहना चाह रहा है। ये जो अलिफ लाम है ना, तनज़्ज़ुलुल मलाइका,
यहाँ बाज़ उलमा ने लिखा अलिफ लाम इस्तिग़राक़ यानी तमाम मलाइका, तमाम मलाइका नाजिल होते हैं आज के रात। जानते हैं कितने मलाइका हैं? कोई नहीं जानता। बाज़ हदीसों में आया है कि बारिश के हर कतरे पर एक फरिश्ता है। अब ये मिलियंस में नहीं है, बिलियंस में भी नहीं, पता नहीं कितने हैं। हर इंसान के कंधों पर दो फरिश्ते मौजूद हैं, तो 7 अरब इंसान है तो 14 अरब तो कम अज़ कम ये सीधा सीधा हो गया ऐसा। बहरहाल अल्लाह जानता है कितने हैं, ये सब नाजिल होते हैं। बाज हदीसों में आया है कि इसको कदर इसलिए कहते हैं, कदर का मतलब होता है तंगी। शब कदर के मुख्तलिफ जो वजूहात हैं कि क्यों शब कदर कहते हैं, उसमें से एक वजह तो तकदीर का लिखा जाना है, लेकिन अरबी जबान में कदर का एक और मतलब है किसी जगह का तंग होना, शॉर्ट होना। तो शब कदर का जगह के तंग होने से क्या ताल्लुक है? फरमाया इतने मलाइका नाजिल होते हैं कि जमीन तंग हो रही होती है। और वो नाजिल किस पर होते हैं? हुजूर मुकर्रम तशरीफ फरमाते हैं तो हुजूर के साथ कुछ असहाब थे, हुजूर ने सूरह कदर के बारे में इरशाद फरमाया, आज की रात 1000 मरतबा सूरह कदर पढ़ने की ताकीद है। हुजूर ने कहा कि लिकुल्ली शय समरतुन व समरतुल कुरान इन्ना अंज़लना फी लैलतिल क़द्र, हर शय का एक समरा होता है, एक खुलासा होता है, एक उसका फल होता है, एक उसकी उसका नतीजा होता है, और कुरान का जो नतीजा है वो सूरह इन्ना अंज़लना फी लैलतिल क़द्र है। पूरे कुरान का नतीजा सूरह इन्ना अंज़लना फी लैलतिल क़द्र है, इसलिए से सूरह विलायत कहा गया है। اللهم صل على محمد وعلى محمد پھر حضور نے فرمایا کہ لکل شئ کنز، ہر شے کا ایک خزانہ ہوتا ہے، اب قرآن خود ہی خزانہ ہے، وہ کنز القرآن سورۃ انا انزلنا فی لیلۃ القدر، اور جو قرآن کا بھی خزانہ ہے وہ سورۃ انا انزلنا فی لیلۃ القدر ہے۔ پھر فرمایا کہ ہر شے کے لیے ایک بچانے والی کوئی شے ہوتی ہے، اور اگر تم اپنے آپ کو کسی آفت مصیبت سے بچانا چاہتے ہو تو جو قرآن میں جو شے ہے وہ ہے سورہ نازل نافی لیلۃ القدر، اس کے ذریعے سے اپنے آپ کو آفتوں سے بچاؤ۔ تو یہ حضور نے مستقل ایک کے بعد ایک چیز ارشاد فرمائی کا، فرمایا ہر مشکل کے ساتھ ایک آسانی، قرآن میں بھی ہے انما العسر یسرا۔ تو قرآن میں وہ کہ تو مشکلوں میں ان کے لیے آسانی پیدا کرنے والی شے سورہ نازل نافی لیلۃ القدر۔ تو جب حضور نے سورہ نازل فی لیلۃ القدر کی اتنی زیادہ تاکید فرمائی تو پھر فرمایا تنزل الملائکۃ والروح، اس شب قدر میں ملائکہ اور روح الامین نازل ہوتے ہیں۔ اچھا، ملائکہ اور روح الامین، اب روح کیا ہے؟ وہ ملائکہ میں شامل ہے کہ ملائکہ سے افضل کوئی مخلوق ہے؟ اس کے بارے میں بھی مختلف متعدد آ رہا ہے، میں اس ڈیٹیل میں نہیں جانا چاہتا۔ بعض نے کہا روح الامین سے مراد یہی سید الملائکہ حضرت جبرائیل ہے، تو پھر اگر یہی ملائکہ ہی میں سے ہے تو الگ سے ذکر کیوں ہے؟ پہلے کہہ دیا تنزل الملائکہ کہ جب ملائکہ نازل ہو رہے ہیں، والروح اگر روح ملائکہ ہی میں سے ہیں حضرت جبرائیل علیہ السلام تو پھر الگ سے ذکر کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ بہت سادہ سی مثال دیتا ہوں، اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کہا ان الصلاتی و نسوکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین، یقیناً میری نماز اور میری عبادت اور میری زندگی اور میری موت سب اللہ کے لیے ہے۔ تو نماز عبادت میں شامل ہے یا نہیں؟ شامل ہے، تو اس کو الگ سے ذکر کیوں کیا؟ اِنَّ الصَّلَاةَ وَالنُّسُكَ، نسوکی یعنی سارے عبادتیں، اسی نسوکی سے مناسک حج ہے، اس لیے کہ نماز کی اہمیت اتنی زیادہ ہے کہ ساری عبادتوں سے الگ کر کے نماز کا ذکر کیا گیا۔ ہم عام دنیا میں بول چال میں بھی اس محاورے کو استعمال کرتے ہیں، آپ اگر کسی کو مہمان بلائیں گھر پر، عید کی رات جو ہے نا میرا تشریف لائیے گا، اور وہ فلاں مولانا بھی تشریف لانے والے ہیں مثال کے طور پر، تو وہ بھی مہمان ہیں اور آپ جنہیں بلا رہے ہیں وہ بھی مہمان ہیں، لیکن چونکہ ایک خاص حیثیت رکھتے ہیں وہ، ایک الگ سے صاحب جن کو آپ بلا رہے ہیں وہ عالم دین یا کوئی بھی، اس لیے آپ ان کا ذکر الگ سے کرتے ہیں کیونکہ ان کی حیثیت الگ سے، ٹھیک ہے؟ اور پھر جب آپ کسی کو دعوت میں بلاتے ہیں کہتے ہیں کہ بھائی وہ آئیے گیا ہے، وہ باربی کیوں رکھا ہوا ہے؟ تو باربی کو باقی کھانا نہیں رکھا ہوا کہ باقی کھانا رکھا، اس کو الگ سے کیوں ذکر کر رہے ہیں؟ الگ سے اس لیے ذکر کر رہے ہیں کہ اس کی اہمیت الگ سے، تنزل الملائکہ تو وہ روح، روح کو اس لیے ذکر کر رہے ہیں کہ اس کی حیثیت الگ سے، سید الملائکہ ہے۔ تنزل الملائکہ تو وہ روح فیحہ بھی اس نے رب من کل امر سلام، جب حضور نے
मैं रिवायत आपको सुना रहा था कि हुजूर ने पहले सूरह इन्नाज़ल्ला के फ़ज़ाइल पढ़े। हर शय का एक ख़ज़ाना है, कुरान का ख़ज़ाना सूरह इन्नाज़ल्ला है। हर शय का एक समरा है, एक नतीजा है। कुरान का जो नतीजा है वो सूरह इन्नाज़ल्ला फ़ी लैलतुल क़द्र है। हर शय में अल्लाह ताला ने कुछ रखा है ऐसा कि मुश्किल के साथ एक आसानी रखी है, और कुरान में जो आसानी पैदा करने वाली शय है कि जिससे तुम अपनी ज़िंदगी में आसानी पैदा करो, वो सूरह इन्नाज़ल्ला फ़ी लैलतुल क़द्र है। हुजूर ये पढ़ते गए, फिर फरमाया कि ये जानते हो, अपने असहाब से पूछा कि मलाइका किस पे नाजिल होते हैं शबे कदर में, तो अरे असहाब जानते हैं। उन्होंने कहा इंदक, आपके ऊपर, आपके ऊपर मलाइका नाजिल होते हैं। तो हुजूर ने फरमाया कि मनिल मुंजल मिन बादी, मेरे बाद किस पे नाजिल होंगे ये जानते हो, इसलिए सूरह की अहमियत है। तो मेरे बाद किस पे नाजिल होंगे, तो उन्होंने कहा कि या रसूलल्लाह हम ये नहीं जानते। तो हुजूर ने इशारा किया अली जिब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम की तरफ, मेरे बाद इन पर नाज़िल होंगे। اللهم صل على محمد وعلى محمد। आज मलाइका किस पे नाज़िल हो रहे हैं, हजरत हुज्जत इमाम ज़माना अंजलल्लाहु तआला फरजहु शरीफ पर। اللهم صل على محمد وعلى محمد। लिहाजा दुआए हुज्जत पढ़ने की इतनी ताकीद है कि जिस इमाम पर मलाइका नाजिल हो रहे हैं आपकी तकदीर को लेकर, जब आप उन इमाम की सलामती के लिए दुआ पढ़ेंगे तो कितनी बेहतरीन तकदीर आपके नामा अमाल में लिखी जाएगी। एक मिनट के और सलवात लेते, नाम इमाम ज़माना हुज्जत खुदा सल्लल्लाहु तआला फरजहु शरीफ। اللهم صل على محمد وعلى محمد। तो आज शबे कदर को दर्क कौन करेगा, इसका क्राइटेरिया क्या है? एक सादा लफ्ज में, जुमले में आपके सामने अर्ज करूं तो यह है कि जो अपने आप को कम अज़ कम एक कदम इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम से करीब कर पाया, उसने शबे कदर को दर्क कर लिया। शबे कदर शबे वलीउल्लाह है। जागना शबे कदर में ये काफी नहीं है, जागना जो है शर्त लाजिम जरूर है, शर्त काफी नहीं है। क्या मतलब, यानी लाजिम है कि आप जागे तब आप शबे कदर की फजीलत को हासिल करेंगे, लेकिन फकत ही जाग लेना काफी है नहीं। शबे कदर के बाद अगर अपने वजूद को मैं इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम से कुछ मुत्तसिल कर पाया एक कदम सही, इसका मतलब है कि शबे कदर का कुछ फैज मुझ तक पहुंचा है। तो इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिल क़द्र वमा अदराका मा लैलतुल क़द्र लैलतुल क़द्र खैरुम मिन अल्फ़ शहर तनज़्ज़लुल मलाइकतु वर्रूहु फीहा बिइज़्नि रब्बिहिम मिन कुल्लि अम्र सलामुन हिया हत्ता मतलअल फ़ज्र। ये पांच आयतें हैं। ये जो पांच आयतें हैं, इन पांचों में शबे कदर का जिक्र है। देखें रमज़ान इतना अजीम महीना है कि आइमा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, बज़ाहिर शायद सरकारी ख़त्मी मरतबा ही की हदीस है, फरमाया कि अगर इंसानों को पता चल जाए कि रमज़ान में कितनी बरकतें उन तक पहुंच रही हैं तो लवद्दो यकून असना, वो चाहेंगे कि पूरा साल ही रमज़ान। अलबत्ता अब वो जो दिन आगे आने वाले हैं उसमें तो रिवर्स काउंटडाउन शुरू फौरन हो जाता है कि अब आखिरी जुमा रह गया, आखिरी आ गया, आखिरी वो आ गया, ईद पर एक दिन दो दिन ख़त्म हो गई बात। लेकिन हुजूर ने फरमाया कि अगर इंसानों को पता चल जाए कि रमज़ान में उन तक क्या बरकतें पहुँच रही हैं तो वो चाहेंगे कि सारा साल रमज़ान रहे। तो रमज़ान मुबारक इतना अजीम शान महीना है, उसके बावजूद भी पूरे कुरान में रमज़ान का लफ्ज़ एक मरतबा है, लफ्ज़ एक मरतबा है, शहर रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल क़ुरआन, रमज़ान का महीना जिसमें कुरान नाज़िल हुआ है। बस शबे कदर उस रमज़ान में एक रात है, उसके नाम से पूरा सूरा है कुरान में, और पांच आयतों में पांचों में शबे कदर का जिक्र है। क्या कहना चाह रहा हूं मैं, बस सूरह इब्राहिम कुरान में सूरह है जिसमें हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का जिक्र है, लेकिन हर आयत में इब्राहिम अलैहिस्सलाम का जिक्र नहीं है। सूरह नूह उसमें हजरत नूह अलैहिस्सलाम का जिक्र है, लेकिन हर आयत में हजरत नूह अलैहिस्सलाम का जिक्र नहीं है। लेकिन लैलतुल कद्र पर जो सूरह अल्लाह ताला नाज़िल किया, हर आयत में जिक्र है शबे कदर का। कैसे, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिल कद्र वमा अदराका मा लैलतुल कद्र लैलतुल कद्र खैरुम मिन अल्फ शहर तनज़्ज़लुल मलाइकतु वर्रूहु फीहा बेदन रब मिन कुल्ले अमर। फी हा जो है, फी हा की जो ज़मीर है ये पलटरी लैलतुल कद्र की तरफ, कि इसमें किस में, लैलतुल कद्र में सलामुन हिया हत्ता मतलअल फज्र। फिर हिया की जो ज़मीर है लैलतुल कद्र की तरफ पलट रही है, कि ये सलामती है, ये कौन, ये लैलतुल कद्र जब तक कि फजर शुरू हो जाए, सलामती ही सलामती है। आप देख रहे हैं कितना खास प्रोटोकॉल अल्लाह सुबहानहु व तआला ने रखा शबे कदर का। और फिर इमाम मासूम ने इशारा फरमाया कि अल्लैलतु हिया फातिमा, लैलतुल कद्र की हकीकत फातिमा ज़हरा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद।
मन अदरक कहा फ़कत अदरक लैलत अल-क़द्र, जिसने बीबी फातिमा सलामुल्लाह अलैहा की मारिफत को दर्क किया उसने शब-ए-क़द्र को हासिल किया। ये मौजू जुड़ जाता है उसी बात से कि जो फर्जंद जहरा से इब्ने जहरा से हुज्जत खुदा से अपने आप को एक कदम करीब कर पाया इसका मतलब उसने शब-ए-क़द्र को दर्क किया, वरना तो गुजार दिया जाता है सीखा तो। इसलिए मैं आपसे अर्ज करूंगा बरादराना तौर पर अपने आप के लिए भी आप सबके लिए भी, शब-ए-क़द्र में आमाल के दौरान कहीं ना कहीं कोई एक मौका ऐसा आ जाता है, अल्लाह ताला तौफीक दे देता है, कभी एक से ज्यादा मरतबा भी आ जाता है वो मौका, कि जब बिल्कुल आपका दिल जुड़ जाता है अल्लाह की बारगाह में, बड़ी रिक्कत आ जाती है, मानवियत महसूस होती है, गुनाहों पर बेख्तियार रोना आने लगता है इंसान को, जब वो मौका अल्लाह ताला के फजल व करम से नसीब हो जाए तो खुद कोई ऐसा काम कम अज कम ना करें कि वो कैफियत अपने हाथ से खुद खो दें। आप बाजोरी में क्या कहना चाह रहा हूं, उसको जितना प्रोलोंग कर सकते हैं उस कैफियत को आप जारी रखें, यानी उस वक्त हरगिज मोबाइल ना देखें, पता चला आप उस कैफियत में हैं, आपको 5 मिनट बाद खड़ा है या किसी व्हाट्सएप का जवाब देना था, अभी देना है जवाब, क्या बाद में दे दीजिएगा, कोई और बात पानी पीना कोई, अभी बात सारी बातें एक बात के लिए, खुद से उस कैफियत को सबसाइड ना कीजिए, वो आस्ते आस्ते, हम इमाम मासूम तो कोई नहीं हम में से, तो कैफियत हमेशा के लिए तो हम पे तारी नहीं रहेगी, अलबत्त कैफियत तारी हो भी सकती है हमेशा के लिए बाज लोगों पर। अभी जो मैं आपको सुना रहा था आगा अली कारुजनी, वो जो अपने घर की छत पे बैठ के वो बात आती रह गई कि वो मलाइका को उतरते हुए देख रहे थे, हुजूर ने एक मर्तबा एक जगह से गुजर रहे थे कब्रिस्तान से, तो फरमाया कि यहां पर इस कब्र पर शदीद अजाब आ रहा है, आगे गुजरे फरमाया कि इस कब्र पर अल्लाह की रहमत नाजिल होगी, तो साहबा ने पूछा कि हम क्यों ये नहीं देख पा रहे जो आप देख रहे, तो हुजूर ने फरमाया कि अगर तुम अपना कसरत कलाम कम कर दो और दिल से कीना निकाल दो तो तुम वो देखोगे जो मैं देख रहा हूं। या देखें अल्लाह ताला, अभी हुजूर ने या नमाज की बात और रोजे और इबादत की बात नहीं की, तो बोलते बहुत ज्यादा बिला वजह बोलते रहते हो तुम लोग, हुजूर ने कहा कि अगर इस्तिग़फ़ार कलाम खत्म कर दो, यानी बहुत ज्यादा बोलते हो बिला वजह, चाहे वो हलाल है हराम है भी तुम इसकी बात ही नहीं हो रही, तो उसने कहा इसको इसको कम करो, हराम तो बोलना ही नहीं लेकिन मुबाह में भी सोचें कि इस बोलने के लिए कोई उसका अच्छा असर है क्या, अच्छा असर नहीं तो क्यों बोलूं, और बुरा असर हो सकता है तो बिल्कुल ही ना बोलूं। तो उसने कहा अगर तुम अपना कसरत कलाम खत्म कर दो या कम कर दो, मैं अपनी अपने अल्फाज में कहूं, और फिर फरमाया कि दिल से कीने निकाल दो लोगों के लिए जो तुम्हारे दिल में कीने, तो तुम वो देखने लगोगे जो मैं देख रहा हूं, कितनी बड़ी बात है। इसलिए मिसाल के तौर पर शेख अब्बास कुम्मी के लिए मिलता है कि कहते हैं कि मैं वाकिफ सलाम के कब्रिस्तान में था और मैंने बे इख्तियार एक शदीद शोर की आवाज सुनी कि जैसे कोई शदीद अजाब में तड़प रहा है और चीख रहा है, और मैं इधर उधर मैं दौड़ना शुरू किया कि कहां से कौन सी आवाज आ रही है, तो मैंने देखा कि अभी ताजा जनाजा आया है और उससे आवाज आ रही है, लेकिन उसके अजीज रिश्तेदार उसके और उसकी औलाद उसके भाई उसके दोस्त वो आराम से जनाजे के पास खड़े, तो मुझे महसूस हो गया कि इन्हें आवाज नहीं आ रही जो मुझे आ रही है, तो उन्होंने जो तशबीह दी वो ये थी कि ऐसे कि जैसे किसी ऊंट पर आग से उसको दागा जाए तो वो चीखेगा और धाड़ेगा, वैसे उस जनाजे से चीख पुकार की आवाज आ रही थी। तो अल्लाह सुभान व तआला आपकी शब के सदके में हमारे गुनाहों की मगफिरत फरमाए, इंशाअल्लाह मगफिरत जुनूब के लिए और हमारे वालदैन की मगफिरत के लिए मिल के बाबा से बुलंद इमाम जमाना में सलावत भेज दें। कुछ मिनट्स रह गए मेरे पास और कुछ जिक्र मसाइब होगा, फिर थोड़ा सा एक वफा होगा, फिर अमाल इंशाल्लाह शुरू होंगे। तो शब-ए-क़द्र में अल्लाह ताला ने 5 आयतों में शब-ए-क़द्र का जिक्र किया और हमसे इस बात का तकाजा किया गया कि देखो शब-ए-क़द्र वो है कि सारा साल की तकदीर लिखी जाती है ना, तो अगर थक भी जाएं तो इस्तराहत कर लें कुछ देर, लेकिन सोए ना, जाके गुजारें।
फरमाया इमाम ने कि अगर कोई आज की रात जाग कर गुजारे तो उसे आसमान के सितारों के बराबर अल्लाह ताला अजर अता फरमाता है। फरमाया कि आज की रात जाग कर गुजारो तो अल्लाह ताला उसके दिल को जिंदा रखेगा जब बहुत से दिल मुर्दा हो चुके होंगे। तो इसलिए आज की रात जाग कर गुजारने की ताकीद है। और अगर आप जो ऑनलाइन सुन रहे हैं तफसील से अमाल ना कर पाए तो ये तीन अमाल मैं आपकी खिदमत में बतला रहा हूँ, ये सबसे ज़्यादा अहम है। एक है नमाज शबे कदर, दो रकत नमाज, हर रकत में लम के बाद 7 मरतबा सूरह कुल हुवल्लाहु अहद को पढ़ना और नमाज के बाद 70 मरतबा अस्तग़फिरुल्लाह वअतूबु इलैह। यह शख्स अपने मकाम से नहीं उठेगा मगर अल्लाह इसके और उसके माँ बाप के गुनाहों को माफ़ कर देगा। तो ये नमाज आप ज़रूर पढ़ लीजिए इंशाल्लाह। दूसरा अमल आज की रात में जो अहम है वो अमल कुरान है। और तीसरा जो अहम अमल है, बल्कि शायद इनमें सबसे ज़्यादा अहम अमल है, वो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की ज़ियारत है। तो बार बार वो वाकया रुक रहा है। तो आगा अली ये कहते हैं कि मैं अपनी छत पे बैठकर जब मलाइका को देख रहा था, शबे 23 रमज़ान थी, तो मैंने ये देखा कि मलाइका नाजिल हुए और फिर नूर की कुछ सवारियाँ उतरने लगी, आसमान से नूर की कुछ सवारियाँ उतरने लगी। तो मैंने आलम गैब ही में किसी मखलूक से ये पूछा कि ये कौन है, ये वाक़ा किसने लिखा है? आयतुल्लाह दस्तकबे शिराजी ने लिखा है, दास्तान है शिगफ अंगेज़, हैरत अंगेज वाक़ियात नाम की किताब है उसमें। तो मैंने उनसे पूछा कि ये कौन सी सवारी है, तो उन्होंने कहा ये हज़रत खदीजतुल कुबरा सलामुल्लाह अलैहा की सवारी है जो आसमान से उतर रही है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। फिर और कुछ नूरानी सवारियाँ थी, तो मैंने पूछा ये कौन सी सवारी है, कहा ये इनकी वालदा हज़रत, ये इनकी बेटी हज़रत बीबी फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की सवारी है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। और फिर मौला अली अलैहिस्सलाम की सवारी और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सवारी, इमाम हसन मुस्तफ़ा अलैहिस्सलाम की सवारी। कहते हैं कि ये बहुत ज़्यादा नूरानी सवारियों को जब मैंने देखा तो मैंने पूछा कि ये सवारियाँ इस वक्त क्यों उतरी हैं ज़मीन पर, इसलिए कि कुरान में है कि तनज़्ज़ुलुल मलाइकतु वर्रूह, मलाइका और रूहुल अमीन शबे कदर में नाज़िल होते हैं, तो आज ये सवारियाँ क्यों उतरी हैं? तो मलाइका में से एक मलक ने यह कहा कि ये इस वक्त जा रहे हैं करबला इमाम हुसैन की ज़ियारत पर। तो उस वक्त कहते हैं कि मेरा दिल जो है बड़ा मगमूम हुआ कि मैं महरूम रह गया और मैं करबला नहीं पहुंच पाया। तो उस वक्त मुझे सदा ये दी गई कि तुम अपने आप को महरूम ना समझो, बल्कि ज़ेर आसमान ही सही कम अज़ कम एक मरतबा कहो अस्सलामु अलैका या अबा अब्दुल्लाह, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु, ताकि तुम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के ज़ाहिरी में तुम्हारा नाम लिख लिया जाए कम अज़ कम। और फिर वो हदीस इमाम ने इरशाद भी फरमाई है कि जो चाहता है कि 124,000 अम्बिया उससे हाथ मिलाएं, उसे चाहिए कि शबे 23 रमज़ान इमाम हुसैन की ज़ियारत करें। तो इज़्ज़ाने गिरामी, मैं बात को आहिस्ते आहिस्ते समेट रहा हूँ। शबे कदर का जिक्र एक सूरह कदर में है और शबे कदर का जिक्र सूरह दुखान में भी है, जिसे आज पढ़ने की ताकीद है। तीन सूरह इंशाल्लाह पढ़ेंगे, सूरह अनकबूत, सूरह रोम, सूरह दुखान। सूरह दुखान में शबे कदर का खास जिक्र है। हामीम वल किताबिल मुबीन, इन्ना अनज़लनाहु फी लैलतिन मुबारका इन्ना कुन्ना मुनज़िरीन, के हामीम हुरूफ़ मुक़त्तया से सूरा शुरू होता है। सूरा नंबर 44 है, ये 59 आयात हैं, 346 कलमात हैं, 1475 हुरूफ हैं सूरह दुखान के। तो हामीम से शुरू होता है हुरूफ़ मुक़त्तयात पर। इस वक्त आज तफसील में जाने की गुंजाइश नहीं, अलबत्त आज कुरान से अपने आप को मुत्तसिल करने की रात, इसलिए कि आज की रात कुरान नाजिल हुआ है और आज की रात मखसूस है कुरान से। रमज़ान का तारुफ भी कुरान से है। रमज़ान के लिए अल्लाह ताला ने रमज़ान की डेफिनेशन ये नहीं बयान की कि शहर रमज़ान अल्लज़ी कुतिबा फ़ीहिस सियाम, कुरान की आयत ये नहीं है। वो जो कुतिबा फ़ीहिस सियाम की आयत है वो अलग से, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून, उसमें रमज़ान का बाकायदा जिक्र नहीं है। जो रमज़ान की डेफिनेशन है कुरान में वो ये है कि शहर रमज़ान अल्लज़ी उनज़िला फ़ीहिल कुरान, रमज़ान वो है जिसमें अल्लाह ने कुरान नाजिल किया, और कुरान नाजिल हुआ है शबे कदर में। अल्लाह सुबहानहु व तआला जो कुरान नाजिल करने वाला है वो खुद मुबारक है। तबारक अल्लज़ी बियदिहि अल-मुल्कु वहुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर, जिस रात में कुरान नाजिल किया इन्ना अनज़लनाहु फ़ी लैलतिन मुबारका, वो रात भी मुबारक है। जिस मोहम्मद पर नाजिल किया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो भी मुबारक है। जिस सरजमीन पर नाजिल हुआ है इन्ना अव्वल बैतिन वुज़िअ लिन्नासि लल्लज़ी बिबक्कत मुबारक मौलदिल आलमीन, वो सरजमीन भी मुबारक है। और हुज़ूर की नस्ल जिस बेटी से आगे बढ़ी है, वो बेटी सैयद कौन है, अल्लाह के यहाँ उनका एक नाम मुबारका है। ये मुबारक का मतलब क्या है, यानी जिसमें अल्लाह ने बज़ाहिर एक छोटी शय भी हो लेकिन अल्लाह ने जिसमें बरकत बहुत दी हुई,
ना ख़त्म होने वाली, जिसका फैज़ ना ख़त्म होने वाला है। जब आप किसी को खुशी पे कहते हैं ना मुबारक हो, उसका मतलब ये होता है कि खुशी ख़त्म ना हो, आपकी जारी रहे। कुरान का जो फैज़ है ना कभी ख़त्म होने वाला नहीं, शब कदर का फैज़ कभी ख़त्म होने वाला नहीं है, सैयद कौनैन सलाम अलैहि की औलाद कभी ख़त्म होने वाली नहीं है, इसलिए वो बीवी मुबारक है। बात वाज़ेह हो गई। तो अल्लाह ताला कह रहा है कि हमने इस कुरान को मुबारक रात में नाजिल किया है, इसका फैज़ अगर तुम आज हासिल कर लोगे तो हमेशा तुम्हारी ज़िंदगी में बाकी रहेगा, ये एक लाइफ टाइम अपॉर्चुनिटी है। फिर आगे फरमाया फ़ीहा युफ़रिक़ुकुल्लु अम्रिन हकीम, आज की रात में हर अम्र हकीमाना, हर अहम काम हम उसका फ़ैसला करते हैं आज की रात होगा। बाज़ रिवायतों में ये भी आया है कि शब 19 को अल्लाह का इरादा होता है और शब 21 को वो लिख दिया जाता है और शब 23 को उस पर इम्ज़ा हो जाता है, यानी मरहले में ये। तो इस तरह से भी बाज़ रिवायत में ताबीर आई है। तो आज तक इम्कान है कि कोई अपने बदलवाना चाहे अपनी तकदीर को, तो अच्छी तकदीर वो लिखवा सकता है। और फिर आगे फरमाया कि अम्र मिन इंदिना, और ये ख़ास अम्र है अल्लाह सुबहान व तआला की जानिब से, यानी अल्लाह सुबहान व तआला का एक ख़ास इरादा है आज की रात में कि वो अपने बंदों के लिए ख़ास तकदीर लिखेगा और अता फरमाएगा। और छठी आयत में फरमाया रहमत मिन रब्बिका इन्नहु व समीउल अलीम, इस पर मेरी गुफ्तगू तमाम हो रही है कि जो हमने कुरान नाजिल भी किया शब कदर में, ये रहमत है तुम्हारे रब की तरफ से कि वो यकीनन सुनने वाला और जानने वाला है। अल्लाह की रहमत का जिक्र किया अल्लाह ताला ने नुज़ूल कुरान पर, तवज्जो रखिएगा, मैं एक बात पेश करना चाहता हूँ। अल्लाह ताला की जो रहमत है ना, आज की रात अल्लाह की रहमत मांगने की रात है। फ़र्ज नमाजों की अगर रकतें आप शुमार करें तो 17 हैं, कम अज़ कम 17 रकतें हर मुसलमान को डेली पढ़नी है। उन 17 में से 10 रकतों में सूरह अलहम्द का जिक्र ज़रूरी है, बाकी रकतों में आपके पास गुंजाइश है कि आप तस्बीहात अरबा पढ़ लें, लेकिन इन 10 रकतों में आप पर फ़र्ज है कि सूरह अलहम्द पढ़ें। सूरह अलहम्द में बिस्मिल्लाह के साथ अल्लाह ताला की जो रहमत का जिक्र है वो 2 मरतबा, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम फिर अल्हम्दुलिल्लाहिर्रब्बिलआलमीन अर्रहमानिर्रहीम। और अगर इसको भी आप बायफिकेशन करते हैं तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, रहमान फिर रहीम, 2 जिक्र हो गए, अल्हम्दुलिल्लाहिर्रब्बिलआलमीन अर्रहमानिर्रहीम, 4 मरतबा अल्लाह ताला की रहमत का जिक्र हो गया। रहमान और रहीम में फ़र्क ये है कि एक का ताल्लुक दुनिया की रहमत के साथ है, एक का ताल्लुक आखिरत की रहमत के साथ है, उसकी अपनी तफसील है। अल्लाह ताला की जो दुनिया की रहमत है वो आम है, जो अल्लाह जुआ जशन कबीर में भी है कि अल्लाह ताला की रहमत का एक हिस्सा है वो आम है, लिल आसीन लिल ताईन अवल आसीन, वो इताअत करने वालों के लिए, गुनाहगारों के लिए, सबके लिए रहमत आम है। अल्लाह ताला गुनाहगारों के लिए रिस्क तो नहीं बंद करता, ऑक्सीजन तो उनके लिए नहीं बंद हो जाती, सही है। एक खास रहमत है कि जो क़यामत में, तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम में 2 मरतबा रहमत का जिक्र है, रहमान रहीम, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन फिर अर्रहमानिर्रहीम, 2 मरतबा मजीद जिक्र। ये सूरा ख़त्म होता है तो फिर दूसरा सूरा शुरू करने से पहले आप फिर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, एक रकत में 6 मरतबा अल्लाह ताला की रहमत का जिक्र है खास तरह से। और अगर आप 10 रकतें पढ़ते हैं तो 60 मरतबा, यानी एक बंदा मोमिन अल्लाह सुबहानहु तआला को दिन में कम से कम 60 मरतबा ये कहता है कि तू रहीम है, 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 तू रहीम, 60 टाइम्स कहता है। या मन सबकत रहमतुहु वज़ाबा, उसकी रहमत उसके गज़ब पे ग़ालिब है। रिवायत का मफहूम यह है कि सारा साल बंदा इंतज़ार करता है कि दुआ मैंने कर ली है, अब कबूल कब होगी, और शब कदर में अल्लाह इंतजार करता है कि अब मैं तेरी खातिर मौजूद हूं, तू दुआ कब करेगा और कब मांगेगा अल्लाह सुभान व तआला से, सुभान अल्लाह। आज आपका एक कहा हुआ सुभान अल्लाह भी 1000 सुभान अल्लाह से बेहतर है, क्यों? इसलिए कि आज इमाम की हदीस के मुताबिक है कि आज का हर अमल खैर 1000 से ज्यादा है। आज एक मरतबा आज की रात सलावत भेजना 1000 मरतबा से ज्यादा है। अल्लाहुम्मा सल्ल अला मुहम्मद व आले मुहम्मद, एक मरतबा अस्सलाम अलैकुम अबा अब्दुल्लाह कहना 1000 मरतबा से ज्यादा है। एक मरतबा सुभान अल्लाह कह के अल्लाह सुभान व तआला की हम्द को बयान करना, तारीफ को बयान करना 1000 मरतबा से ज्यादा है। अगर किसी ने
50 शब कदर दर की हैं ज़िंदगी में इंशाअल्लाह। आप में से बाज ऐसे बुजुर्ग तशरीफ़ फरमाएं 65 में 70s में, इसका मतलब जानते हैं आप क्या है? इसका मतलब है कि अल्लाह ताला ने अपॉर्चुनिटी दी है 4000 साल से ज़्यादा इबादत की। अल्लाह ताला ने शबे कदर रखी इसलिए थी कि हुजूर जब फरमाते थे बनी इसराइल के कुछ आबिदों के लिए कि उनकी ज़िंदगी हज़ार साल तक इबादत करते थे, साहब ने कहा या रसूल हम उस फजीलत को कैसे दर करें, तो हुजूर ने फरमाया कि अल्लाह ताला ने हर साल तुम्हें एक रात ऐसी अदा की, अगर उस एक रात में इबादत करो तो 1000 महीने से बेहतर है। ये शबे कदर, तो अगर अपनी ज़िंदगी में किसी ने 10 शबे कदर दर की हैं तो 1000 महीनों से बेहतर का मतलब है अराउंड 85 ईयर्स, इसलिए कि 850 साल की इबादत का मौका उसे नसीब हुआ है। और अगर उसने उस शबे कदर को दर किया हुआ है तो उसका मतलब है कि 850 साल जब जिंदगी मिले तब जाकर जो इबादत करके दर्जे तक पहुंचे वो अल्लाह ताला ने उसे शबे कदर की वजह से अता किया हुआ 10 साल में। अब इस अंदाज से जरा सोचिएगा, तो ये एक एक लम्हा वो जो गुजर रहा है, खुद तफक्कुर गौर व फिक्र करना, ये 70 साल की इबादत से अफजल है। तो आप इस वक्त ये ना समझें कि हम किसी वक्त को ऐसा तो नहीं जाया हो रहा कि कोई अमाल तो कर ही नहीं रहे, बैठ खाली बातें सुन रहे हैं बस। ये जो आप गौर फिक्र कर रहे हैं अपनी जिंदगी के लिए, ये 70 साल की इबादत से बेहतर है। जुमे के खुतबे में मैंने इस बात को कहा था कि किसी आलिम दीन से पूछा गया कि गौर फिक्र तो बहुत करते हैं, सोचते तो बहुत कुछ है, कोई नई ऐप मार्केट में आ जाए उसके बारे में सोचते हैं, कोई नई सेल आ जाए उसके बारे में सोचते हैं, कोई नया सिलसिला चल रहा हो, मेरा सोचते बहुत कुछ है, तो कौन सा सोचना 70 साल की इबादत से अफजल है? हर सोचना थोड़ी है। तो उन्होंने मिसाल के तौर पर कहा हुर के जैसा एक लम्हे का तफक्कुर, हुर अलैहिस्सलाम जैसा, क्योंकि वो उन्हें जहन्नम से जन्नत की तरफ ले आया, उन्हें नार से नूर की तरफ ले आया, उन्हें यजीद से इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की तरफ ले आया। ये वाला तफक्कुर, ये वाला अगर कोई गौर व फिक्र, जैसे इस वक्त अगर मुझे और आपको ये जिक्र सुनने से तौफीक नसीब हो जाए तो ये हमारी कई कई सालों की इबादत से अफजल ये है। सुभान अल्लाह, बस इस बात ख़त्म हो गई। माशाल्लाह आप अहबाब वो हैं कि जो ऐसा नहीं कि कोई पहली मरतबा शबे कदर के अमाल को अंजाम दे रहे हैं, आप नस्लन बाद नस्ल आप तक ये सिलसिला पहुँचा अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। कुछ चीज़ें होती हैं कि जो याद दहानी के लिए होती है ताकि रिकॉल हो जाए इंसान और मोटिवेशन इंस्पिरेशन उसे नसीब हो जाए। अगर जिक्र मसाइब में मुझे एक जुमला यूँ कहने दें कि अमीरुल मोमिनीन दफन होगा 21 रमजान, 4 दिन तक आप मौला अली अलैहिस्सलाम पर रोते रहे और बेपनाह गिरिया किया आपने, और 4 दिन तक जो इज्तिमा था उसकी भी कोई मिसाल नहीं मिलती, और जिस अंदाज से रिक्कत के साथ उन मजालिस में आपने शिरकत की अमीरुल मोमिनीन कि मजालिस में, ज़रा गौर कीजिएगा। अब मौला अली ने जो वसीयत की थी ना कि मेरी कब्र को छुपा के रखना, तो अब अली को जब दफन कर दिया गया तो अब अली की कब्र को जानता नहीं कि कहाँ है। अगर एक किसी कंट्री का प्रेसिडेंट है, प्राइम मिनिस्टर है, दुनियावी मिसाल दे रहा हूँ, वो दुनिया से चला जाए तो क्या ये हो सकता है कि 2 दिन बाद उसकी कब्र कभी नहीं पता हो कि कहाँ है? आम हालात में ऐसा हो नहीं सकता। अमीरुल मोमिनीन इमामुल मुत्तकीन है, खलीफतुल मुस्लिमीन है, लेकिन नहीं जानते, कोई नहीं जानता कि अली की कब्र कहाँ है सिवाय चंद लोगों के। ये राज इमाम सादिक अलैहिस्सलाम के ज़माने में खुला कि जब एक मकाम पर पहुँच कर सलाम अलैकिया जद्दा कहते रहे इमाम, तो इमाम के साहबी ने पूछा कि आप यहाँ इस मकाम पर खड़े होकर क्यों कह रहे हैं कि ऐ मेरे जद आप पर सलाम, ऐ मेरे जद आप पर सलाम, ऐ मेरे जद आप पर सलाम। इमाम ने कहा यहाँ सामने मेरे जद अली इब्न अबी तालिब की कब्र है। अब आप ज़रा तसव्वुर फरमाइएगा, अली इब्न अबी तालिब की कब्र तो छठे इमाम के ज़माने में फिर ज़ाहिर हो गई, लेकिन सादात के जो जद्दा हैं उनकी कब्र तो अभी तक नहीं मालूम कि कहाँ पर है। और रूह है शब कदर, मैंने कहा मारिफत फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा, फ़क़द अदरका लैलतुल क़द्र, जिसने बीबी फातिमा सलाम अलैहा को दर कर लिया उसने शब कदर को हासिल किया हदीस मासूम के मुताबिक, यानी जिसने अपने आप को जोड़ा बीबी फातिमा सलाम अलैहा से। और ये शबाहत भी है, बीबी की कब्र के बारे में भी 3 एहतमाल हैं, शब कदर के लिए 3 एहतमाल हैं, शब 19, शब 21, शब 23। शब 23 का एहतमाल ज़्यादा है, इसी तरीके से बीबी फातिमा सलाम अलैहा की कब्र के लिए भी 3 एहतमाल हैं कि खुद अपने ही हुजरे में वहाँ रोज़े रसूल के साथ करीब में है या फिर जन्नतुल बकी में, कहाँ है लेकिन नहीं मालूम। और
शब कदर रात में है, जब फजर तुलू होती है तो वो शब खत्म हो जाती है। फातिमा का जनाजा भी रात में होता है। यहाँ इतने मोमिनीन हैं, आप ने कई जनाजों में यहाँ शिरकत की है, मुझे तो कम से कम याद नहीं पड़ता कि हमने रात में जाकर किसी का जनाजा दफनाया हो, आधी रात में जाके, और आधी रात में भी ऐसे दफनाया हो कि छुप छुपा के किसी को खबर ना होने पाए। कभी भी ऐसा नहीं हुआ। रसूल अल्लाह की बेटी का जनाजा मदीना में और रात की तारीखी में जनाजा उठा। तो अजीज़ों, ये सारे जो मसाइब थे, इसमें जब बीबी फातिमा पर वो ज़ालिम आया कि जिसने बीबी पर दरवाज़ा को गिरा कर धक्का दिया, तो उस वक्त बीबी ने फरमाया इब्ना तो की फातिमा तो कर जब दूसरा, पहले फरमाया वाह बता वाह रसूल अल्लाह, एक दुख्तर हो और पर मसाइब आए तो सबसे पहले तो अपने बाबा को पुकारेंगे ना, ऐ मेरे बाबा ऐ रसूल अल्लाह, इब्ना तो की फातिमा, ऐ बाबा आपकी बेटी फातिमा तो कज़्ज़ब। इसका तर्जुमा मैं कैसे कहूँ, मुझे तो खुद हया आती है, लेकिन ये कि बीबी के अल्फाज है तो मैं तर्जुमा कर रहा हूँ। इब्ना तो की फातिमा तो कज़्ज़ब का मतलब है कि ऐ बाबा आपकी बेटी को झूठा कहा गया, झुठलाया गया, वतुज़रब और आपकी बेटी को मारा गया, वयुक्तल जनीन उनफी बत्नहा, और जो जनीन यानि वो मोहसिन के जो शिकम में था सैदा के, वो कत्ल कर दिया गया। जब बीबी ने फरियाद बुलंद की, आपकी सदाएं बुलंद हो रही हैं, तो बीबी ने जब फरियाद बुलंद की तो उस शकी ने बजाय इसके कि वो कुछ पीछे हो जाता या कुछ निदामत का एहसास होता, वो कहता है कि दुई अनकिया फातिमा हुमुकातिन निसा, ये तारीख में जुमला है, ऐ फातिमा ये अहमकों वाली बातें तो बंद करो। मैंने फातिमा हुमुकातिन निसा, ये जो अहमकों वाली बातें कर रही हो इसको बंद कर दो। हाय हाय, क्या ये जख्म था जो सैयदा के दिल पर लगा, और तुम्हारे ही घर में नबूवत हो, तुम्हारे ही घर में खिलाफत चली जाए, ये मैं नहीं होने दूंगा। और लकड़ियां जमा होना शुरू हुई सैयदा के दरवाजे पर, और जब लकड़ियां जमा हो गई तो बीबी ने फरमाया कि क्या तुम उस घर को जला दोगे कि जिसमें हसन और हुसैन भी हैं। तो उसने कहा वह इन चाहे हसन और हुसैन हो तब भी मैं इसे जला दूंगा। और जब वो दरवाजा जलना शुरू हुआ तो एक मीख थी दरवाजे पर, अल अताक खबर उल मिसमार सलसद रहा खजीनत असरारी, एक बहुत बुजुर्ग आयतुल्ला है, उनका ये शेर है कि तुम मुझसे पूछती हो कि मीख इधर कहाँ लगी। हाय हाय हाय, मीख इधर सैयदा कौनैन के जिसमें अथर में बेवस्त हो गई। हाय हाय हाय, वो और सैयदा कौनैन सलाम अलैहा वो जमीन पर तशरीफ ले आई। अजीजों, आखिरी जुमला कहता हूँ, अली इब्न अबी तालिब की तलवार, चूंकि ये मौला अली को नहीं मार सके थे ना मैदान जंग में, तो इन्होंने फिर अली की जौजा को मारा और फिर बाजारों में अली की बेटियों को मारा। यहाँ तक कि कैफियत यह आई कि जब बीबी पर दरवाजा गिर गया तो शकी ने अपने पैर को दरवाजे पर रखकर उसे दबा दिया, और अली इब्न अबी तालिब को रस्सियां बांधकर ले गए। जब फौरन ले गए तो बीबी सैयदा कुछ देर बाद गश से फाका हुआ, तो बीबी ने हजरत फिजा से पूछा कि आई ना अबुल हसन कहाँ है, जबकि मौलूद जो शिकम में है वो मार दिया गया है। लेकिन फौरन बस्तियां टूट चुकी हैं। आयतुल्लाह वही तो खुरासानी मसाइब पढ़ते हुए कहते हैं कि अगर किसी और जगह की हड्डी टूट जाए तो इंसान फिर भी सब्र कर लेता है, लेकिन अगर बस्तियां टूटी हुई हो तो हर सांस लेने में तकलीफ है, हर सांस बाहर जाने में तकलीफ है। ये सैयदा कौनैन के लिए वो तकलीफ के वो अय्याम थे। तो फौरन पूछा कि अबुल हसन कहाँ है, कहा अबुल हसन को ये खींच कर ले गए। मुझे माफ़ कीजिएगा, तारीख में ऐसे लिखा जैसे किसी ज़बीहा को ले जाते हैं ना, वैसे अली इब्न अबी तालिब को खींच कर लेके जा रहे थे। क्या सब्र अली इब्न अबी तालिब है। यहूदी ने देख कर इमाम को कहा अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। किसी ने पूछा तूने इस वक्त क्यों कलमा पढ़ा, तो उसने कहा मैंने इस शख्स को खैबर में भी देखा है, तो मैं जानता हूँ कि ये कितना शुजा है, और आज ये सब्र कर रहा है, इसकी जौजा पर दरवाज़ा गिरा हो फिर भी ये सब्र कर रहा है, तो ये हुज्जत के अलावा कोई नहीं हो सकता। अब आखिरी जुमला मैं कहता हूँ कि जब बीबी फातिमा को पता चला कि वो ले गए, तो हुज्जत की हिफाजत के लिए बीबी बाहर आई, और जब बाहर आई तो सलमान ये कहते हैं कि मस्जिद की दीवारें बुलंद होने लगी, इसलिए कि मौला अली की गर्दन पर उन्होंने तलवार रखी थी और कहा अली बैत करो बैत करो बैत करो,
उस वक्त बीवी ने कहा कि अगर अबुल हसन को ना छोड़ा तो मैं अपने बालों को यहाँ पर परेशान करूँगी, यानी सर पर ना बद्दुआ करूँगी तुम्हारे लिए। अब ये होना था कि मस्जिद की दीवारें बुलंद होने लगी, और सलमान ये कहते हैं कि ऐसा लगा कि जैसे अब मस्जिद की दीवार गिर जाएगी लोगों पर, तो इतना खौफ आ गया उस शेख का, उस बात का, कि लोगों ने छोड़ दिया। अली को कहा जाने दो, जाने दो, जाने दो, मैं हाथों को जोड़ के अर्ज करूंगा, ए बीबी आज आपके हुसैन की शब ज़ियारत भी है, आपने तो अली के अबी तालिब की गर्दन पर तलवार थी तो बचा लिया उस अली को, काश कोई करबला में भी होता जब शिमर बैठा था इमाम हुसैन के सीने पर और शेमर इमाम हुसैन की गर्दन को जुदा कर रहा था। हाँ एक बहन जरूर थी जो तिल्ले ज़ैनबिया से देख रही थी और कह रही थी कि हादा हुसैन उन मुरम्मल बिद्दमा, ये आपका हुसैन है नाना के जो खून में रंगता है, हाय हाय मुकत्तउल आज़ा जिसके आज़ा काटे जा रहे हैं। وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا عَلَى مُحَمَّدٍ أَيَّامٌ قَلْبِيًا قَلْبُونَ, چونکہ امام حسین علیہ السلام کی زیارت آج کی رات مستحب ہے لہذا خاص سب مل کر کہہ دیں السلام علیک یا با عبد اللہ وعلى الارواح التي حلت بفنائك السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد.